दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती ठीक ही होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घर में सेफ ही होंगे। दोस्तों, मैं आज आपके साथ रामपुर का व्यूज़ चाटी बस स्टैंड आपके साथ शेयर करूंगी। देखिए दोस्तों, यहाँ मैं करा रही हूँ बच्चों को पढ़ाई। तो पड़ोस के बच्चे हैं, ये मेरे पास आती है ट्यूशन लगाने। तो देखिए दोस्तों, छोटे बच्चों को कोऑपरेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, पर अच्छे हैं बच्चे, समझ लेते हैं, डर भी जाते हैं, जितना बोलो तो सुन भी लेते हैं। यहाँ है देखो, हम संडे का दिन था, मौसम भी ख़राब था, रज़ाई में थे और संडे एंजॉय भी किया। देखिए दोस्तों, ये मेरे गेस्ट भी आ गए थे, फिर इनके साथ में थोड़ा बिजी भी हो गई थी, गप्पे शप्पे मारी थी। छोटी मम्मी मेरी भतीजी है, मेरे मायके से है। देखिए दोस्तों, शाम के टाइम का मौसम, संडे के दिन का, बहुत ही बारिश हो रही थी शाम के टाइम। सोचा कि चलो आपके साथ भी शेयर कर दूँ मैं। अब दोस्तों, इस वीडियो को करती हूँ यहीं पे एंड, मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना।